क्या बदलते मौसम की वजह से रात में आपके बच्चों की नाक भी जाम हो जाती है और उसे मुंह से सांस लेनी पड़ती है? अगर ऐसा हो रहा है आपके बच्चों के साथ तो आप होम्योपैथिक की ये सैनाट्रिल ड्रॉप यूज़ कीजिए। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। आपको कैसे यूज़ करना है इसका? आपको 10 ml वाटर लेना है, थोड़ा सा ल्यूकवार्म वाटर, और उसमें 15 ड्रॉप्स मिक्स करके आपको खाना खाने के आधे घंटे बाद वो पानी आपको बच्चों को पिलाना है और आप देखेंगे कि उनके सिम्टम इम्प्रूव होने लग गए हैं। थैंक यू।